अगर आपकी गाड़ी के अंदर से भी इस तरह की नॉइस आती है, जैसे कि देखें इस गाड़ी के अंदर आ रही है, हम नोटिस कर रहे होंगे कि गाड़ी जो है 30-40 की स्पीड से गाड़ी जो है ड्राइव हो रही है और ड्यूरिंग ड्राइविंग जो है ये डिस्क रूटर वाली साइड से नॉइस आ रही है, ये देखें। और ऐसा लगता है जैसे कोई चीज़ साथ जो है वो अल्टीमेटली जो है वो साथ लग रही है, जिस वजह से जो है वो इस तरह की जो है अब नॉर्मल नॉइस क्रिएट हो रही है। देखें ये डिस्क रूटर वाली साइड से आ रही है। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसके पीछे रीज़न क्या है, किस वजह से जो है ये आवाज़ जो है आ रही है। ड्यूरिंग ड्राइविंग जो गाड़ी में से नॉइस आ रही थी उसके पीछे रीज़न्स ये है कि देखें ये इसके ब्रेक पैड्स हैं, फ्रंट साइड के, फ्रंट लेफ़्ट साइड के ब्रेक पैड्स हैं और ये इसके अंदर बिल्कुल जो है वो ख़त्म हो चुके हुए हैं। और ये जो है ये देखें इसकी थिकनेस है जो कि बिल्कुल डेड हो चुकी है। इसके पीछे एक सेफ्टी पिन होती है जो कि मैं भी आपको दिखा देता हूँ। ये देखें ये लॉक पिन भी इसको कहते हैं और कुछ लोग इसको सेफ्टी पिन भी कहते हैं। देखें ये बिल्कुल जब साथ सेफ्टी पिन इसके साथ लग जाती है, ये डिस्क रूटर के साथ लगती है। ड्यूरिंग डिस्क रूटर जब रोटेट कर रहा होता तो ये जो है ये इसकी सेफ्टी पिन जो है ये उसके साथ लगती है, जिस वजह से है जो है ये डिस्क रूटर ग्राइंड होना शुरू हो जाती है और फिर जो अब नॉर्मल नॉइस है, जो नॉइस आ रही थी वो नॉइस आना स्टार्ट हो जाती है। तो सिंपल इसके अंदर ये इशू था कि इसके ब्रेक पैड जो हैं वो ख़त्म हो चुके हुए हैं। इसको जो है हम इसके ब्रेक पैड्स एक बार फिर चेंज करते हैं और चेक करते हैं कि हमारा जो मसला है वो सॉर्ट आउट हुआ है या नहीं हुआ। अब हमने इसके ब्रेक पैड चेंज कर दिए हुए हैं और अब आप ये देखिए अब हम डिस्क रूटर को जो है ऑपरेट कर रहे हैं और ये देखें किसी किस्म की कोई भी नॉर्मल नॉइस नहीं है। देखें देखें वो जो नॉइस थी वो क्लियर हो गई है। ये देखें तो इसके अंदर मसला ये था कि इसके ब्रेक पैड्स जो हैं वो चेंज होने वाले थे, जिस वजह से जो है वो एक अब नॉर्मल नॉइस आ रही थी, क्योंकि उसकी जो सेफ्टी पिन थी वो डिस्क रूटर के साथ जो है वो क्लैप कर रही थी। सो होप्स कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तक के लिए।